मसलन अगर मैं हर फोहश चीज देख रहा हूं तो मैं समझ रहा हूं ख्वाब में मेरे लिए खुदा की हिदायत आएगी। जो हम लोग अपनी आंखों को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, ये मामला आंखों का नहीं है, ये मामला दिल का है। हमारे पास रिवायत मौजूद है कि जिसकी आंखें शहवतों में मुब्तला हो, खुदा उसके दिल की आंखों को अंधा कर देता है। ये जो मुश्किल हमारे सामने आ गई है, मोबाइल और फला, ये मुश्किल सिर्फ ये नहीं कि हमारे 2 घंटे 3 घंटे रोजाना ही खा जाता है, नहीं, इसने हमारी कल्ब की आंखें मार दी हैं। क्यों हमें किसी की आवाज नहीं आती किसी मजलूम की? क्यों हम पर बेइज्जती चाहिए? इस वजह से कि कल्ब की आंखें इस बदबख्त ने मार दी हमारी। हमने हर गलत चीज देखना शुरू कर दी है। जब वो देखना है तो उसके बाद कल्ब की आंखें मर जाती हैं। कल्ब की आंखें मर गई, उसके बाद क्या देखेगा अल्लाह की निशानी को? यहाँ अल्लाह की निशानी के सामने गुजरता रहेगा अंधों की तरह। अंधों की तरह नहीं, अंधा है, तरह नहीं है, अंधा है। क्यों अंधा है? रिवायत फरमाती है कि आंखों को इसने अपनी शहवतों के अलावा किसी चीज में इस्तेमाल नहीं किया।